बोइंग 747 में एक तरीके का सीक्रेट बंजी जंपिंग मैकेनिज्म फिट होता है। मान लो अगर इमरजेंसी में किसी वजह से पायलट नॉर्मल दरवाजा नहीं खोल पाए तो कॉकपिट की छत पर एक इमरजेंसी हैच होता है, लेकिन इतनी ऊंचाई से कूदना खतरनाक हो सकता है। इसलिए बोइंग ने एक स्मार्ट डिसीजन लिया, इनर्शियल इमरजेंसी एस्केप रूट। ये एक खास सिस्टम होता है जो पायलट्स को धीरे धीरे नीचे जमीन तक स्लाइड होने देता है ताकि उन्हें चोट ना लगे। दूसरे एयरप्लेन्स में भी कॉकपिट से बाहर निकलने के तरीके होते हैं, लेकिन वो काफी सिंपल सा रोप यूज करते हैं।